शर्मा जी, आपका फोन आया है। कृपया करके अपना जरा सा टाइम निकालकर फोन उठा लीजिए। शर्मा जी, आपके चाहने वाले बहुत ही देर से कॉल कर रहे हैं आपको। हेलो मिस्टर शर्मा जी, आप कहाँ पर हैं? आपका फोन का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है। शर्मा जी, प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है, अपना कीमती टाइम में से केवल जरा सा टाइम निकालिए और फोन उठा लीजिए, क्योंकि बहुत ही अर्जेंट कॉल है। शर्मा जी, प्लीज पिक अप द कॉल, प्लीज शर्मा जी।